अच्छा जी, इस बाइक का साउंड ख़राब हो चुका था। जब हमने साइड कवर खोला तो ये यूरो किट का फ़िल्टर टूटा हुआ था। तो इसके अंदर क्या होता है, ये भी मैं बाहर निकालता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये पेपर जैसे 70 बाइक के फ़िल्टर में पेपर लगा होता है ना, तो इसी तरह से होता है, इसके अंदर कुछ भी नहीं होता। तो इसका साउंड ख़राब हो चुका था इसके टूटने की वजह से। तो अगर पाइप फट जाएगा ना ऊपर वाली साइड से, तब भी साउंड ख़राब हो जाता है। अगर नीचे वाली साइड से फटेगा तब नहीं कुछ होगा। तो यहाँ पर ये जो सा टूटा हुआ हिस्सा मैंने निकाला है, यहाँ से भी अक्सर पाइप फट जाता है। तो आप अपनी बाइक को खोलें, साइड कवर खोलने के बाद उसको चेक करें। अगर साउंड का मसला आ रहा है तभी खोलना है आपने, तो वरना आपको खोलने की ज़रूरत नहीं। इसके अंदर जो था वो मैंने आपको दिखा दिया। तो इसका लगाने का तरीका भी बिल्कुल ईजी। तो इसकी मौजूदा जो सी कीमत है फिल वक्त, वो 500 रुपये से ऊपर इसकी कीमत है। अगर साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है आपका, तो आप खुद ही साइड कवर खोल सकते हैं, इसकी चेक करें।